जब मंदिर भी आ गए, भोले शंकर के दर्शन भी हो गए। इतनी बारिश होती भाई, इतनी बारिश भाई भाई सम ऐसा बारिश आ रही। क्या बारिश, चंडीगढ़ में इतना बारिश हुआ था 24 घंटे से। देखो ऐसा नदी बह रही है, नदी चंडीगढ़ में फुल नदी बह रही है भाई। केले के पत्ते सब डूब गए, नदी तो इतना अच्छा देखिए। और इतना पानी है, देखो इतना पानी पानी। इमली के पत्ते क्या हुआ था मुझको पता नहीं भाई साहब, क्या पानी है। देखो ये देखो, ये देखो कितना बारिश गिर रहा है। खुदा में चंडीगढ़ में ऐसा मंजर है, ऐसा मंजर है भाई। कहाँ जा रहे? घर पे 1 मिनट। पूरा डूब गया चंडीगढ़ में, 24 घंटे से ऊपर हो गया पानी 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 पानी। आशीष, चंडीगढ़ न्यूज़, हैदराबाद ब्लॉग्स। అరే ఎంత నీళ్ళు వస్తున్నాయి చూడండి చండీగఢ్లో. నీళ్ళు అవుతుంది ఇట్లా 24 గంటల నుంచి నీళ్ళు వస్తున్నాయి. In Chandigarh since 24 hours it's getting raining, so all bridges and small Musi river is getting flooding sea. It's getting raining. This is a Kudanara Chandigarh. All these